तो मैंने देखा था ये मर चुकी थी और कब से यहीं पे खड़ी थी। तो खुद को इसकी जगह रख के देखिए और इसको इसकी मंजिल तक पहुंचाइए। तो गाइस अभी तक इसके लिए मुझे जगह नहीं मिली, इसे कहाँ डालना है। आजा आजा इधर। तो गाइस इसको हम यहाँ पे डालते हैं, कहीं यहाँ पे डाल देते हैं इसको। किसी पक्षी को जब कोई मरता है ना, ऐसे डाल देना चाहिए उसे नीचे। ओम शांति।